नमस्कार दर्शक बंधु गुड मॉर्निंग। आज जून 20 तारिख। आज भिडियो रे आपण माने जानिउ पाइबे आज सकाळर 15टी गुरुत्वपूर्ण खबर। तब दर्शक बंधु आसंतु जानिबा कोन रहिछि संपूर्ण खबर। बास्ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करिबा सहित आगु को एही परि वीडियो देखिउ चाहुथिले सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाइ रखिबे एवं आपण एही वीडियो केउ जिल्ला रु देखुछंती कमेंट करिके निहाती जणाइबे। खबर नंबर 1 राज्य में असह्य ताती सांग को गुड़गुड़ी मध्य आसी आश्वस्ति कलापरी खबर। दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु ओडिशा रे सक्रिय रही फल राज्य में आज स्वाभाविक ठारू 3 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत ताती कमियो बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। या सहित वर्षार परिमाण बढ़िबा सहित 20 तारिख रे किछि स्थान रे प्रबल वर्षा हेबो। सेहिपरि 23 तारिख सुधा राज्यर आउ किछि अंचल को मौसुमी वायु अग्रसर हेबा पई पाग अनुकूल थिबा आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना मिलिछि। प्रभाव में उत्तर और दक्षिण ओडिशार अधिकांश जिले में वर्षा हेबार संभावना रही। मंगलवार अनेक स्थान में कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा होइथिला। आसंता 24 घंटा मध्य घड़घड़ी वर्षा हेइथिबा बेले पाणीपाग केन्द्र 15टी जिला पई सतर्क सूचना जारी करिछि। खबर नंबर 2 ओडिशा रे भाजपा प्रथम थर लगी सरकार गढ़ी। नुआ सरकार आसवा पर प्रशासनिक स्तर में व्यापक परिवर्तन देखा मिलूँ। मुख्यमंत्री भाव मोहन चरण माझी शपथ नेबा परठारु एक्शन मूड रे अछंती। एसबू मध्य बुधवार मुख्यमंत्री कार्यालय हटिचंती 22 जन अधिकारी उपसभापति समेत 7 सेक्शन ऑफिसर को विदा कर 15 जन एएसओ को मुख्यमंत्री कार्यालय हट जाइथिबा सूचना मिली। खबर नंबर 3 आज भारतीय बाजार में 22 कैरेट सोनार दाम 10 ग्राम मूल्य 65,580 टंका रही बेले 24 कैरेट सोनार दाम 10 ग्राम मूल्य 71,600 टंका रही। सेहीपरि ओडिशा राजधानी भुवनेश्वर में सुना मूल्य रे परिवर्तन देखा मिली। 22 कैरेट और 24 कैरेट सोनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 66,200 टंका एवं 72,200 टंका रही। देशर प्रमुख सहर मानकर भी सुना दर परिवर्तन देखा मिली। मुंबई में 22 कैरेट और 24 कैरेट सोनार मूल्य 66,200 टंका एवं 72,200 टंका थिबा रेकर्ड होइथिबा बेले राजधानी दिल्ली रे एही दर यथाक्रमे 66,350 टंका एवं 72,270 टंका रही। खबर नंबर 4 आसंता जुलाई 8 तारिख रे खोलिबो श्रीमंदिर रत्न भंडार अर्थात रत्न भंडार रथयात्रा रे परिदिन खोलिबो। रत्न भंडार बाहर पार्श्व कांथ लोकर स्कानिंग कर जाइछि। एही लोकर स्कानिंग रे क्राक थिबा जना पड़िछि। अनुसंधान परे रत्न भंडार मरामती कराजियो बोली सूचना दैचंती एएसआई सुपरिटेंडेंट डॉक्टर डीबी गडनायक। एथिसहित रत्न भंडार खोलिया पई स्वतंत्र कमिटी गठन कर जाइछि। एही स्वतंत्र टीम रत्न भंडार स्थिति अनुध्यान जांच करिवे। खबर नंबर 5 बीजेपी राज्य कार्यालय रे मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी मुख्यमंत्री भावे दायित्व नेबा परे प्रथम थर राज्य रे कार्यालय ग्रस्त करिसेंती मोहन माझी। दलर सांगठनिक बैठक रे जोग दैचंती मुख्यमंत्री। एही बैठक रे विभिन्न विभागर मंत्री माने मध्य जोग दैचंती। बीजेपी राज्य सभापति मनमोहन सामल, क्षेत्रीय प्रभारी सोनाली बंसल, राज्य निर्वाचन प्रभारी विजय पाल सिंह तोमार, निर्वाचन सह प्रभारी लता उसेंडी प्रमुख उपस्थित अछंती। खबर नंबर 6 शिक्षकों पई जारी होईची नुआ गाइडलाइन। एबे देबाकू पड़िबो निजर गोटी गोटी संपत्तिर तालिका। एने शिक्षा विभाग एक निर्देश जारी करिछि। माध्यमिक शिक्षकों को एबे पदोन्नति सेतेबेले मिलिबो जेतेबेले से निज संपत्तिर समस्त विवरणी सर्वकालीन करिवे। सेमाने तांकर चल और तांको अचल संपत्तिर समस्त विवरणी सरकार द्वारा एक रिपोर्ट रे सार्वजनिक करबाकू पड़िबो। जून 30 तारिख सुधा निजर तालिका सार्वजनिक करबाकू निर्देश दैचंती शिक्षा विभाग। खबर नंबर 7 बीजेपी रो बाचस्पति प्रार्थी हेले ऋणपुर विधायिका सुरमा पाढ़ी। बाचस्पति प्रार्थी भावे नामांकन दाखल करिसेंती सुरमा। मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी एवं 2 उपमुख्यमंत्री और बीजेपी रो अन्य विधायक उपस्थिति रे नामांकन पत्र दाखल करिसेंती सुरमा पाढ़ी। आज बाचस्पति प्रार्थी भावे बीजेपी रो विधायक दल बसिथिला। काहाकू बाचस्पति कराजिवो से नि दीर्घ समय धरी मानस मंथन चलीथिला। एबे बैठक रे सर्वनिम्न क्रमे सुरमा पाढ़ी को ना मोहर बाजिछि। विधायक दल बैठक परे सुरमा पाढ़ी ना घोषणा होईछि। विधानसभा रे बीजेपी रो आवश्यक संख्या थिबारु सुरमा निर्द्वंद्व निर्वाचित हेबा परे एक प्रकार स्पष्ट होईछि। सेहिपरि विरोधी दल पक्षरु ए जाय काहाकू बाचस्पति भावे प्रार्थी मैदान को ओल्हाई नाही। खबर नंबर 8 पीएम किसान योजना रो चाषी खाता को सहायता टंका आसी जाइछे। एबे द्वंद्व बढ़ी कालिया टंका को नहीं हिताधिकारी आशा और आशंकार रही। उपमुख्यमंत्री तथा कृषि मंत्री कनक वर्धन सिंहदेव कि कौनसी स्पष्ट उत्तर देना। उपमुख्यमंत्री कहते एथिपाई अपेक्षा करने को पड़ो। आउ बीजेडी कही कालिया योजना बंद कले प्रतिवाद करा। नुआ सरकार आसिले भी पुराना सरकार एकाधिक योजना को बलवत्त रखिंट मोहन चरण सरकार।
तेणु कालिया योजना पूर्व भली बलवत्तर रही पारे बोली हिताधिकारी मैंने आशा करुछंती। खबर नंबर 9 सांसद हेली विधायक हेली एवं सरपंच दिगपोहंडी विधायक भावे शपथ नहीं हॉलीवुड सुपरस्टार सिद्धांत महापात्र। एवं शपथ पाठ पर से निजर मनर कथा खोली कहते आगक से राजनीति में जड़े सरपंच भाव दायित्व तुलाइक चाहूबा प्रकाश कर विधानसभा नवनिर्वाचित विधायक शपथ उत्सव समय मुख्यमंत्री को नहीं मन कथा कही सिद्धांत महापात्र कही आमर मुख्यमंत्री सरपंचरू मुख्यमंत्री होइछंती मु सांसदरू विधायक होइछि तबे जदि सुजोग मिले ताहले शेष निश्वास हेबा पूर्व थरुटी सरपंच होई अनुभूति हासिल करने को चाहिए। खबर नंबर 10 भुवनेश्वर में आज पेट्रोल 100 टंका 92 पैसा रही बेले डीजेल दाम लिटर पिछा 92 टंका 50 पैसा रही। आज राजधानी दिल्ली में पेट्रोल मूल्य लिटर पिछा 94 टंका 72 पैसा डीजेल पिछा रही 87 टंका 62 पैसा। मुंबई में पेट्रोल दर 104 टंका 21 पैसा और डीजेल मूल्य लिटर पिछा 92 टंका 15 पैसा रही। खबर नंबर 11 अयोध्या राम मंदिर निकट में आज घटी अघटन राम मंदिर सुरक्षा रे नियोजित थिबा जड़े जवान गुली बाजी मृत्यु होईछि तेबे तांको शरीर में किपरि गुली बाजिला ता स्पष्ट होई पारिनी। मृत जवान जनक 25 वर्ष बोली जना पड़ी। खबर नंबर 12 जदि आपण एक संगठन क्षेत्र में कार्य करती तेबे एही खबर आपण मानक पई उपयोगी होई पारे कारण देश में 7 कोटी पीएफ धारी अकाउंट रे शुद्ध टंका जमा हेबाकू जाउछि। कुहा जाउछि जे ईपीएफओ प्राय 7 कोटी कर्मचारी अकाउंट रे प्राय 71,000 कोटी सुध जमा करने को जाउछि। तेबे एपर्यंत ईपीएफओ द्वारा कौनसी सरकारी घोषणा करा जाय नाही। सूत्र प्रकाश जे 30 तारिख सांगठनिक योग्य कर्मचारी अकाउंट रे सुध टंका जमा करिवो। खबर नंबर 13 केंद्र रे नुआ सरकार गठन हेबा परे कृषक माननकु मिलिछि एक बड़ उपहार धानर सर्वनिम्न सहायक मूल्य एमएसपी मूल्य वृद्धि करछंती केंद्र सरकार। कृषकों पई केंद्र कैबिनेट बड़ निष्पत्ति निया जायछि। केंद्र मंत्री अश्विनी वैष्णव सूचना देइछंती धान क्विंटाल 2300 टंका को वृद्धि कर जायछि। धान सहित 14टी फसल दाम मध्य वृद्धि कर जायछि। खबर नंबर 14 दीर्घ वर्ष पर खोलिला भद्रक जिला बस सिंडिकेट प्रशासनिक अधिकारी पुलिस उपस्थिति रे ताला भांगी बस सिंडिकेट रे कर्मकर्ता को कार्यालय हस्तांतर कर जायछि। भद्रक जिला बस सिंडिकेट को नहीं 2020 मसीह विवाद देखा जाउथला पर 21 मार्च 2021 रु सिंडिकेट कार्यालय आखपाख अंचल में 144 धारा जारी कर जाइथिला। खबर नंबर 15 मे मासरे भारतर सबुठारु अधिक रप्तानी होइतिबा देश मानकरे 4 नंबर को स्थान आसिला ब्रिटेन अर्थात चीन पछकु पछरे पकाई ब्रिटेन एबे होइछि भारत ठारु आमदानी करथिबा देश तालिका रे चतुर्थ देश जेतेबेले कि गत वर्ष एही मासरे ब्रिटेन 6 नंबर स्थान रे थिला। सूचना अनुसार चलित वर्ष मे मासरे ब्रिटेन को रप्तानी बढ़ी 1.37 बिलियन डॉलर होइछि जेतेबेले चीन को रप्तानी 3% बढ़ी 1.33 बिलियन डॉलर होइछि। तो दर्शक बंधु यह थिला आज सकाळर ताजा न्यूज अपडेट। जानक पाइले वीडियो को लाइक करंतु नुआ वीडियो देखियो चाहूथिले सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाई रखिबे।